students, how are you? In my last video, I explained you theorem 10.2 and I also explained you the examples which were based on theorem 10.2, example number 1 and 2. And I gave you hints to solve the question number 1, 2 and 3 of exercise 10.2. Now, one example I had left in my last video, that is example number 3. That is the last example in this chapter. So today I am going to take with that example only. So I started with example number 3. In this example, you have been given a circle with center O. This is the circle given to you. This circle is given to you. And the radius of this circle is given 5 cm. What else is given? PQ is a chord. PQ is a chord and the length of this chord PQ is given 8 cm. And there is an external point T. Through this point T, these two tangents TP and TQ have been drawn. Now you are to find out length of this TP and TQ. Because we know that from an external point, if you draw two tangents, lengths are same. So, agar aap TP ki length nikalenge, yani ki TQ ki bhi length niklegi. So now, for this, I have made one construction. What is that construction? I have joined T to O. I have joined this TO, which is intersecting this PQ at point R. यहाँ तक समझ आया आपको कि हमने T से O को join किया, तो ये जो line TO है, वो PQ को R पर intersect कर रही है. Now you know, from an external point, if we draw two tangents to the circle, then the lengths of these two tangents are equal. Okay, that I have written, that I have given the reason also. Now, as I explained you in my last lecture, that if there is a circle and we draw these two tangents to the circle and when we join this point to the center of the circle, then these two angles are also equal. These two angles are also equal and I explained you that these two angles are also equal. If you join center to the point of contact, center to the point of contact in both the tangents, then these two angles are also equal because these two triangles are congruent. So I have made the use of this property here in this step, that this angle 1 is equal to angle 2. I have made the use of this because you can see this. If we take this triangle and two sides are equal, then what type of triangle it becomes? It becomes triangle is isosceles. Exactly. Triangle PPQ is an isosceles triangle. And in isosceles triangle, you know, this is the property you have already studied in your previous classes, that if these two sides are equal and where these two sides are intersecting, this is the included angle, and if you draw angle bisector of this included angle, then that is the perpendicular also. That you have studied in your 7th class. Because these two sides are equal, right? These two angles are equal, this is common, so by SAS triangles are congruent, therefore these two angles are equal, but this is the linear pair, therefore these two angles, the measure of these two angles is equal to 90 degree. ठीक है, तो इसका मतलब ये 90 degree. अब आप ध्यान रखना पड़ेगा, ये हम सारा शो करके नहीं दिखाएंगे क्योंकि ये हम मान के चल रहे हैं, ये assume करके चल रहे हैं. You have already studied in your previous classes and you have this basic knowledge that if you draw, if there is an angle bisector in an isosceles triangle, that is the perpendicular to the opposite side. ये हम मान के चल रहे हैं कि आपको पता है, तो वही चीज हमने ये लगाई कि isosceles triangle है और उसका angle bisector बन गया. तो ये जो आपका है, दोबारा से समझिए, क्योंकि ये साइड इस साइड के इक्वल है, इसलिए ये एक आइसोसेलस ट्राइंगल है. आइसोसेलस ट्राइंगल में ये दोनों एंगल्स इक्वल है, इसका मतलब ये एंगल बाइसेक्टर भी है और ये परपेंडिकुलर भी है. ये एंगल बाइसेक्टर भी है क्योंकि एंगल सभी इक्वल होते हैं ना, जब एंगल बाइसेक्टर
बाइसेक्टर होता है, लेकिन एक आइसोसेलस ट्राइंगल में जो एंगल बाइसेक्टर होता है वो परपेंडिकुलर भी होता है। ये दो ही ट्राइंगल्स में होता है, एक आइसोसेलस में होता है और एक इक्विलेटरल ट्राइंगल में होता है। तो ये एक राइट ट्राइंगल, ये आपका परपेंडिकुलर बन गया, इसका मतलब ये दोनों 90 डिग्री हो गए। ठीक है जी, अब जब ये 90 डिग्री हो गए तो इसका मतलब ये प्रूव कर दिया ना आपने कि OT जो है ये 90 डिग्री का मतलब तो ये परपेंडिकुलर हो गया ना। OT किस पर? PQ पर। OT किस पर परपेंडिकुलर बन गया? PQ पर। OT किस पर परपेंडिकुलर बन गया? PQ। परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री तो परपेंडिकुलर। अब आप ये देखिए, ये एक कॉर्ड है और सेंटर से आप बोल रहे हो कि ये परपेंडिकुलर है। आपने 9th क्लास में पढ़ा है कि सेंटर से अगर कोई परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो कॉर्ड पर तो वो उसको बाइसेक्ट करता है, पढ़ा है ना। तो वही चीज लिखी है कि ये जो पी आर है और ये जो आर क्यू है ये दोनों इक्वल हो गए। क्यों इक्वल हुए? क्योंकि परपेंडिकुलर फ्रॉम सेंटर टू द कॉर्ड बाइसेक्ट्स द कॉर्ड। नाउ दिस इज 8/2 मींस 4 सेंटीमीटर, क्योंकि आपका ये पूरा कितना था? 8 सेंटीमीटर था। अब बोल रहे हो कि ये बाइसेक्ट हो गया तो पी से आर तक कितना रह गया? 4 सेंटीमीटर रह गया, है ना। अब आप देखिए पी आर ओ, ये छोटे वाला ट्राइंगल देखिए पी आर ओ, क्योंकि ये ट्राइंगल अब आप बोल रहे हो राइट ट्राइंगल है ना। जब ये राइट ट्राइंगल है तो इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगेगी, तो हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी। तो इसमें ये 90 डिग्री है तो ये हाइपोटेन्यूस, हाइपोटेन्यूस स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर। अब हाइपोटेन्यूस तो है 5 और परपेंडिकुलर है ये, अभी हमने प्रूव किया कि ये 4 सेंटीमीटर है और ओ आर हमने इससे निकाल दिया, ये ओ आर आपने निकाल दिया। नाउ आफ्टर दिस यू नो दिस इज ऑल्सो राइट ट्राइंगल, ये वाला ट्राइंगल भी तो राइट ट्राइंगल है ना, क्योंकि एक ये 90 है तो ये भी 90 है। तो जब ये ट्राइंगल लिया तो इसमें भी पाइथागोरस लगाई, हाइपोटेन्यूस स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर, ये आपका परपेंडिकुलर पी से आर तक परपेंडिकुलर, ओके, एंड दिस बेस इज टी आर, तो टी पी स्क्वायर इज इक्वल टू टी आर स्क्वायर प्लस पी आर स्क्वायर। लेकिन पी आर तो अभी आपने कैलकुलेट किया बाय 1, ये भी कैलकुलेट किया, तो यहां पर इसको यूजिंग 1 हमने इस पी आर की वैल्यू 4 रख दी और ये आ गया आपके पास, इसको नंबर 2 करके छोड़ा। लेकिन एक और राइट ट्रायंगल भी आपके पास, अब वो कहां से आ गया? अभी एक राइट ये हो गया, एक राइट ये हो गया, आप बोलोगे एक इधर है, चलो वो तो है उसको छोड़ो। देखो ये क्या है? रेडियस, और ये क्या है? टेंजेंट। रेडियस एंड टेंजेंट आर बाय थ्योरम फर्स्ट 10.1 क्या पढ़ा था? क्या पढ़ा था याद करो, कि फ्रॉम द सेंटर इफ वी ड्रॉ अ रेडियस, ठीक है, देन रेडियस टू द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट इफ यू आर ड्रॉइंग, देन दिस रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट। तो इसी वजह से ये OP इज परपेंडिकुलर टू दिस टेंजेंट, इसका मतलब ये वाला एंगल भी 90 डिग्री हो गया आपके पास। जब ये 90 है तो इसका मतलब ये ट्राइंगल भी तो आपका राइट ट्राइंगल बन गया। OPT, OPT इज ऑल्सो राइट ट्राइंगल, ठीक है, पाइथागोरस लगा दो इसमें भी। अब ये 90 है तो ये इसका हाइपोटेन्यूस है OT, OT स्क्वायर इज इक्वल टू OP स्क्वायर प्लस TP स्क्वायर, लिख दीजिए। अब हमें इसमें से OP की वैल्यू पता है, ठीक है, लेकिन हमें ये भी तो पता है OT किसके इक्वल है? TR प्लस OR, TR प्लस OR OT की जगह लिख दिया, ओके, लेकिन OR की वैल्यू हमें यहां से पता है तो ये वैल्यू पुट कर दी, और उसके बाद TP की वैल्यू आपको यहां से पता है TP स्क्वायर की, TR स्क्वायर प्लस 16 वो भी आपने पुट कर दी यूजिंग ये 3 है, यूजिंग 3, तो यूजिंग 2 एंड 3, ओके। अब इसके बाद अब आपने जब इसको सिंप्लीफाई किया, इसमें a प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाया, a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab, और यहां से ये tr स्क्वायर से कैंसिल हो गया, 25 प्लस 16 41 हो गया। तो यहां हमारे पास tr कैलकुलेट करके आया 16/3, लेकिन आपको tr थोड़ी निकालना था, आपको तो tp निकालना था, तो ठीक है tp, tr की वैल्यू यहां पे पुट कर दो 3 में, इस 3 में पुट कर दो, 3 में पुट किया हमने, तो 3 में जब आपने tr की वैल्यू पुट की, tr का स्क्वायर करना है, तो 16/3 का स्क्वायर करके आपने जब कैलकुलेशन किया tp स्क्वायर आया 400/9, तो tp उसका स्क्वायर रूट करके आया 20/3 सेंटीमीटर। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन,
जब भी कभी मुश्किल क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं तो मान के चलना कि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो इसकी प्रैक्टिस जरूर करेंगे आप। हाँ जी स्टूडेंट्स, नाउ आई हैव रिटन क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ एक्सरसाइज 10.2। एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 4, इसमें हमें गिवन है कि देयर इज अ सर्कल एंड टू टेंजेंट्स हैव बीन ड्रॉन at the end points of the diameter of the circle and you are to prove that these two tangents will be parallel to each other. मतलब क्या क्या दिया है कि एक circle है, given है circle, तो उसको मतलब center always given to us and this is the diameter AB और इस diameter AB के end point से दो tangents draw किए गए हैं, एक है PQ और दूसरा है RS, ये RS है. And you are to prove that these two tangents PQ and RS are parallel to each other. This is to be proved. तो आप ये देखिए OA, what is this OA? Radius, radius है. And what is this PQ? Tangent. A is the point of contact. याद आई कोई theorem? Yes, याद आई. Radius and tangent are perpendicular to each other at the point of contact. Exactly. So this angle is equal to 90 degree. बिल्कुल सही proof है इसका. OA is radius and PQ is tangent. This implies angle PAO is equal to 90 degree. रीजन, रेडियस परपेंडिकुलर टू टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, दिस इज द रीजन. ओके, अब इसके बाद सिमिलरली हियर इन दिस ऑल्सो ओबी इज द रेडियस एंड पी आर एस इज द टेंजेंट, देयरफॉर दिस इज 90 डिग्री. अब भाई ये नहीं मैं कह रही कि ये 90 है ये नहीं है, ये भी है, बट एज पर द रिक्वायरमेंट मैं सिर्फ इसको शो कर रही हूँ. वैसे तो ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है, ये भी 90 है. सिमिलरली ओ बी इज रेडियस एंड रेडियस एंड आर एस इज टेंजेंट, देयरफॉर एंगल एस बी ओ is equal to 90 degree. दोबारा वही रीजन है, रेडियस परपेंडिकुलर टू टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट. सो दिस इंप्लाइज दिस इज ऑल्सो 90 डिग्री, दिस इज ऑल्सो 90 डिग्री. वॉट डज इट इंप्लाइज? देयरफॉर दीज टू एंगल्स आर इक्वल. अब आप जरा ये देखिए कि ये दो लाइन्स हैं, AB is the transversal such that this angle and this angle are equal. तो ये क्या कौन से वाले एंगल बन रहे हैं? जब ऐसे Z बनता है तो इन आपका क्या बन रहा है? इंटीरियर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आर इक्वल. और जब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होते हैं देन लाइंस आर पैरेलल. बिल्कुल. सो दिस बट दीज आर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स वेयर ए बी इज द टेंजेंट, सॉरी ट्रांसवर्सल. दिस इंप्लाइज पी क्यू इज पैरेलल टू आर एस, हेंस प्रूव्ड. क्योंकि कभी भी अगर आपके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल हो जाते हैं तो लाइन्स पैरेलल हो जाती है. Next question, question number 5. In this question, it is given to prove that the perpendicular at the point of contact to the tangent to the circle passes through the center. समझिए क्या करना है हमें प्रूव. हमें बोला गया है कि एक सर्कल के अगर टेंजेंट ड्रॉ किया तो उस टेंजेंट का जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है वहां से अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो वो सेंटर पर ही जाएगा. That will pass through. यानी point of contact से अगर आप
परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे देन इट मस्ट पास थ्रू द सेंटर ऑफ द सर्कल, यू हैव टू प्रूव इट. तो हमने क्या किया इसके लिए, हम मान के चलते हैं, एज्यूम कर लेते हैं इट डजेंट पासिस थ्रू द ओरिजिन. हम मान के चलते हैं कि ये एक पॉइंट है ए, और ए तो हमने इसको लिया है, इसको एम लीजिए, एम ये ए एम इज द परपेंडिकुलर, ठीक है, ए एम इज द परपेंडिकुलर विच इज पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट. ठीक है, टेंजेंट से, हमने टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया जो कि सेंटर से पास नहीं कर रहा बल्कि किसी और पॉइंट से पास कर रहा है. तो हमने लिखा एज्यूम, एज्यूम पहले तो इसका लिख लीजिए, गिवन क्या है, गिवन है अ सर्कल विद सेंटर ओ एंड पी क्यू इज द टेंजेंट एंड पॉइंट ए इज द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट. टू प्रूव परपेंडिकुलर फ्रॉम या परपेंडिकुलर थ्रू पॉइंट ए पासिस थ्रू ओरिजिन, ये आपको प्रूव करना है. प्रूफ में आपने क्या किया, एज्यूम परपेंडिकुलर थ्रू द पॉइंट ए, ये जो हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ए है वहां से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, थ्रू परपेंडिकुलर थ्रू पॉइंट ए पासिस थ्रू पॉइंट एम अदर देन ओरिजिन, अदर देन सेंटर. ठीक है, सेंटर ओ से नहीं पास करता वो, किसी सेंटर ओ के अलावा किसी और पॉइंट से वो पास कर रहा है. ठीक है, सो दिस इंप्लाइज एंगल एम ए क्यू इज इक्वल टू 90 डिग्री, क्योंकि मैंने बोला कि मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है. दिस इज नंबर वन. अब हमें पता है कि अगर मैं यहां से इसको, तो मैं डॉटेड ले लेती हूँ, मुझे पता है कि थ्योरम है ये आपकी 10.1 कि अगर मैं सेंटर से, फ्रॉम द सेंटर इफ आई ड्रॉ, इफ आई ज्वाइन दिस रेडियस, इफ आई ड्रॉ दिस रेडियस ओ ए विच इज पासिंग थ्रू द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट देन दिस इज परपेंडिकुलर, क्योंकि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से जो रेडियस बनता है, जो रेडियस है, तो वहां पर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पर रेडियस और टेंजेंट परपेंडिकुलर होती है. ये थ्योरम आपकी 10.1 है. बट वी नो एंगल ओ ए क्यू भी 90 डिग्री है. इसका रीजन बिकॉज रेडियस इज परपेंडिकुलर टू टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ये हमें पता है इस वजह से. अब ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, 1 और 2 से क्या हो गया, बाय 1 और 2 यू कैन से बोथ ऑफ दीज आर इक्वल. एंगल ये क्या लिखा है पहले, एम ए क्यू था, एंगल एम ए क्यू इज इक्वल टू एंगल ओ ए क्यू. अब एक ही पॉइंट पर दो परपेंडिकुलर तो तभी पॉसिबल हो सकते हैं जब ये दोनों पॉइंट भी सेम हो, नहीं तो नहीं हो सकते. दिस इंप्लाई इट इज पॉसिबल ओनली व्हेन पॉइंट एम एंड ओ कोइंसाइड्स, ओ आर सेम पॉइंट्स. इट इज पॉसिबल ओनली व्हेन पॉइंट एम एंड ओ आर सेम पॉइंट. इसका मतलब परपेंडिकुलर थ्रू द पॉइंट ए पासिस थ्रू द पॉइंट एम एंड दैट पॉइंट एम इज द पॉइंट ओ, इट इज नॉट अदर देन ओ. ठीक है, तो दिस शोज, दिस इंप्लाइज पॉइंट, दिस इट प्रूव्स दैट परपेंडिकुलर थ्रू पॉइंट
ए पासिस थ्रू ओरिजिन. थोड़ी सी थोड़ा सा टेढ़ा है, थ्योरेटिकल सा क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा सा मुश्किल लगता है, लेकिन आप इसके स्टेप्स एक बारी दो बारी सुनोगे तो समझ में आ जाएंगे. हाँ जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन. द लेंथ ऑफ टेंजेंट फ्रॉम अ पॉइंट ए एट अ डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सर्कल इज 4 सेंटीमीटर. फाइंड द रेडियस ऑफ द सर्कल. समझिए क्या, द लेंथ ऑफ द टेंजेंट फ्रॉम पॉइंट ए एट अ डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर. ये पॉइंट ए विच इज एट अ डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर फ्रॉम द ओरिजिन दिया हुआ है. दोबारा समझिए, द लेंथ ऑफ द ऑफ अ टेंजेंट फ्रॉम अ पॉइंट ए एट अ डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर इज 4 सेंटीमीटर. ओके, लेंथ ऑफ टेंजेंट इज 4 सेंटीमीटर. फाइंड द रेडियस ऑफ, ये ए है तो हम इसको बी मान लेते, तो लेंथ ऑफ टेंजेंट ए बी 4 सेंटीमीटर. एंड यू आर टू फाइंड आउट रेडियस ऑफ द सर्कल. कौन सी थ्योरम लगेगी, याद कीजिए. क्या करें, सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल. जैसे क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 किए थे, उन्हीं में से एक टाइप ऐसी थी. अब इसमें थोड़ा, उसमें डायरेक्ट आपको फिगर में दिया हुआ था, फिगर बना के दी हुई थी और उस पर ये लिखी हुई थी डायमेंशंस, और यहाँ पर आपको पढ़कर खुद बनाना पड़ा ये फिगर. ये फर्क है उसमें और इसमें. नाउ इन दिस क्वेश्चन आपके माइंड में अभी तक क्लिक कर गया होगा, इट माइट हैव क्लिक्ड इन योर माइंड दैट रेडियस एंड टेंजेंट आर परपेंडिकुलर एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट. एग्जैक्टली, बिल्कुल सही. तो ये क्या है, रेडियस एंड टेंजेंट आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट. बिल्कुल सही पकड़ा आपने. अब इसके बाद पाइथागोरस की थ्योरम लगाइए और रेडियस निकाल लीजिए. ठीक है बेटा, सो इट इज ऑल्सो डन. गुड. सो स्टूडेंट्स, नाउ ट्राई दिस क्वेश्चन yourself, सॉल्व इट yourself. इट्स वेरी, यू कैन डू, आई नो यू कैन डू, यू विल बी एबल टू डू इट वेरी इजिली. नाउ विल मीट इन द नेक्स्ट सेशन एंड विल डू नेक्स्ट अदर क्वेश्चंस ऑफ दिस एक्सरसाइज. ओके, बाय.